3 ऐसे फल जो बीमारियों से लड़ते हैं और अल्लाह ने खुद उनका जिक्र कुरान में किया है। नंबर 1, खजूर। जब हजरत बीबी मरियम को दर्द एजा में तकलीफ थी, अल्लाह ने उन्हें खजूर खाने को कहा। ये फल न सिर्फ ताकत देता है बल्कि दिल को मजबूत, दिमाग को तेज और पेट को सुकून देता है। नंबर 2, जैतून। अल्लाह ने कुरान में इसकी कसम खाई है। जैतून का तेल दिल की धड़कनों को सुकून देता है, स्किन को नूरानी बनाता है और ब्रेन को तेज रखता है। ये फल नहीं, एक नेमत है। नंबर 3, अंजीर। कुरान में नाम लेकर जिक्र हुआ। अंजीर यानी फाइबर से भरपूर, कमजोरी को दूर करने वाला और कैंसर जैसे रोगों से लड़ने की ताकत देने वाला फल। इसे रोजाना खाने वालों को कब्ज, थकान और स्किन प्रॉब्लम्स छू तक नहीं सकती।